ये देखें अहले मक्का इस तरीके से सर्व करते हैं खाना। सब लोग एक साथ जाते हैं और एक साथ लगाते हैं पूरे दस्तरखान पे। इस तरह ऊपर उठा के रखते हैं प्लेट और फिर लेके जाते हैं। ये अहले मक्का का तरीका है। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हमारे दोस्त हैं जो हमारी वीडियोस देखते हैं। फ्रॉम वेयर? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं अब्दुल मालिक फरीद और आज मैं आप लोगों को अहले मक्का की मेहमान नवाजी दिखाने जा रहा हूँ कि किस तरह हुज्जाज किराम की हम लोग मेहमान नवाजी करते हैं। अच्छा, वहाँ पर काफ़ी एक्टिविटीज़ होती हैं। मक्कतुल मुकर्रमा के बारे में बताया जाता है और ख़ास तौर पे खाना होता है। ज़ाहिर है मेहमान हो और खाए बगैर भेज दें, ये हो नहीं सकता। तो आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें और शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। लें जी, इधर हम लोग खाने के पास आ गए। ये खाना खुलने वाला है। माशाल्लाह माशाल्लाह तबारकल्लाह। क्या बात है, क्या बात है। ये सारी प्लेटें आ चुकी हैं यहाँ पर। ये और प्लेटें रख रहे हैं यहाँ पर। बहुत बड़े बड़े थाल हैं, इनमें भरेंगे। माशाल्लाह तबारकल्लाह, इतना बड़ा थाल है। क्या बात है भाई, क्या बात है। ايش هذا बिरयानी वला ايش؟ माशाल्लाह। ये सबसे पहले इसमें से ना ये ऊपर वाला मसाला निकाल रहे हैं एक प्लेट में, ताकि ऊपर से डाल के देते जाए। इस एक पतीले में चावल है और उधर अंदर एक दूसरा पतीला रखा हुआ है, उसके अंदर गोश्त है। अभी गोश्त है तो मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले चावल डाल दिए इसके ऊपर। लें जी, उसके ऊपर ये प्याज वाला मसाला डाला है। अभी आगे जाएंगे, इसके ऊपर डालेंगे गोश्त। ये मसाला है पूरा इसमें। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये लें जी, मसाला आ गया इसके ऊपर और ये सब इंतज़ार करते जा रहे हैं। अभी इसमें डालेंगे गोश्त वहाँ से। ये इधर गोश्त खुल गया। माशाल्लाह तबारकल्लाह माशाल्लाह। ओ क्या बात है, माशाल्लाह तबारकल्लाह। यार मेरे मुंह में तो अभी से पानी आना शुरू हो गया। क्या बात है। बिस्मिल्लाह। ओ लाजवाब माशाल्लाह तबारकल्लाह। इसमें अबू अज़्ज़ाम, शुक्रन या अबू अज़्ज़ाम हबीबी, अल्लाह यकरिमक। क्या बात है, क्या बात है। माशाल्लाह तबारकल्लाह। ओ माशाल्लाह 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 तबारकल्लाह। الملاساته ما شاء الله ابغى ملاس माशाल्लाह तबारकल्लाह। देखें गोश्त ही गोश्त है यार, क्या बात है। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। ابو طلال على موزه بالله ابو طلال يستاهل يستاهل. ابو عزام هلا دكتور. شوف ريش حمام. माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। क्या बात है यार, इतना नरम है गोश्त ये। माशाल्लाह। ओ माशाल्लाह तबारकल्लाह। या अबू अज़्ज़ाम अल्लाह यकरिमक हबीबी। والخير والبरका। ये देखें इधर से चावल डाल रहे हैं, यहाँ पे आके फ़ौरन उसके ऊपर मसाला डालते हैं और उधर से गोश्त डाल के आखिर में यहाँ पर सब जमा करते हुए जा रहे हैं। ये सब जमा हो रहा है यहाँ। ये देखें ये अहले मक्का हैं। इस तरीके से ये लोग हुज्जाज किराम की खिदमत करते हैं। देखें ये देखें, ये अब एक एक उठा के जा रहे हैं सीधा जाके हुज्जाज किराम के। हला ये देखें, ये सब उठा के जा रहे हैं, अभी हुज्जाज किराम के सामने रखेंगे। ये देखें ये सारे तैयार हैं, अभी एक ही बार जाएंगे अंदर। देखें सब प्लेटें उठाई हुई हैं इन्होंने
ये तैयार हैं, एक ही बार जाएंगे अंदर, इंतज़ार कर रहे हैं जब बोलेंगे गो तो ये चले जाएंगे और एक साथ सबको सर्व कर देंगे। ये सब देखें गोश्त उठाया हुआ माशाल्लाह। ये देखें जा रहे हैं, ये देखें अहले मक्का इस तरीके से सर्व करते हैं खाना। सब लोग एक साथ जाते हैं और एक साथ लगाते हैं पूरे दस्तरखान पे, इस तरह ऊपर उठा के रखते हैं प्लेट और फिर लेके जाते हैं। ये अहले मक्का का तरीका है। ये देखें माशाल्लाह सब का एक साथ, सब लोग एक साथ यहाँ पर बैठ के खाएंगे। सबका खाना लग गया माशाल्लाह तबारक। ये देखें सबको एक साथ सर्व कर दिए गए, कोई भी इंतज़ार नहीं करेगा। تضاف ها هنا الصلوات والبشرى لمن غنموا وذلك من أمام البيت حتى الحد والعلم। चलें जी, हमारा खाना लग चुका है और हम यहाँ पर सबसे पहले खाना खाते हैं। ये देखें ये गोश्त कितना नरम है माशाल्लाह तबारकल्लाह। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें जी ये खाते हैं, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। चलें जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। माशाल्लाह कोई खाती है, जबरदस्त माशाल्लाह तबारकल्लाह, बहुत मज़ेदार है, नरम और उसके ऊपर जो मसाला डाला हुआ है मसाले की बहुत ज़बरदस्त खुशबू आती है, एकदम मज़ेदार। अभी मैं खा लूँ फिर मिलता हूँ। ये देखें अभी हुज्जाज की राम को अलविदा कह रहे हैं। انظر للكعبة محلاها نور وجمال يغشاها انظر للكعبة محلاها نور وجمال يغشاها سحرها ربي ويراها والدنيا معها وادعي لي ودي لي سلامي يا رايح للحرم وادعي لي وسلم لي على هذه الأمم. أبناء الحرم يرحبون بضيوف الرحمن.